राम सारे भाइयों ने। तो आज टोचन की वीडियो ले आए यहाँ पे। तो अपन टोचन में टेस्टिंग करी थी फार्मट्रैक 60 गला। और जो फार्मट्रैक 60 ट्रैक्टर है किसान भाइयों वो है 55 HP का, 16 के टायरा में, और ABCD गेयर है, जो T20 गेयर बॉक्स है, जो टार वो घोड़ा वाला। और अपना वाला पावर ट्रैक यूरो 50 है, जो यू 50 HP का, 14 के टायरा में। और कोई ABCD गेयर नहीं, सिंपल ट्रैक्टर है, आई लो ओनली। तो टोचन देखा था करके, तो आप भी कमेंट करके बताना कौन सा ट्रैक्टर बेस्ट रहा। बाकी दोनों ट्रैक्टर ठीक थे, बराबर रहे मेरे हिसाब से। तो बाकी आप भी अपनी अपनी राय कमेंट में ज़रूर दियो। तो इन्जॉय करो वीडियो। इतना इसका उसकी बात नहीं है।